अपने गमों से जमाने को रुलाना या हंसाना ये शायर की मजबूरी है। जो शख्स गम देता है उसे इल्म नहीं होता कि दर्द क्या होता है। अरमान किसके नहीं होते, ख्वाहिशें हर दिल में होती हैं। तमन्नाओं और आरजुओं के दिए हर शख्स लिए घूमता है। शायर घुटन को सह नहीं पाता। जज्बात जहन की सीमा लांघ जाते हैं और बहते हैं शायरी में। आंसू जब न बह पाए आंखों से तो अरमान से सकते हैं। किसी को गीत देता हूँ, किसी को साज देता हूँ, किसी को गीत देता हूँ, किसी को साज देता हूँ। बहुत खुश होता हूँ तो हर राज देता हूँ। नहीं कुछ बचता है जब लुटाने के लिए, तेरी खोई हुई आवाज को आवाज देता हूँ। हमें कफन देगा कोई, खामोश धरा का आंचल है, आकाश घटा ने घेर लिया। पवन मंद मौन नम है, रवि चंद्र भी शायद शोभ प्रकट कर रहे हैं यूं आलोपित होकर। विशुद्ध हैं साक्षी बन इस विषाद के, नीरवता के इस मौसम को क्या तोड़ सकेगा कोई। मरघट सा सन्नाटा है, पक्षी भी नहीं चहकते हैं यहाँ। काल रात्रि या दिवस हो, समकाल सभी क्षण लगते हैं। इस सोने उपवन में अब मंगल गान गा सकेगा कोई। सागर का यह अपरिमित किनारा था कभी जीविका का सहारा, आज काल बन गया स्वयं ही जीवन देकर। मृत्यु के पंखों से जीवन को ले उड़ा, उसके पंजों से छीन आत्मा का दान निर्जीव मानव शरीरों को दे सकेगा कोई। आंध्र तमिल की भूमि का कण कण चित्कार रहा, किस अभिशाप के तप से रक्षक ही भक्षक बना। सागर का सुख ही अविराम दुख दे गया, इस निष्ठुरता का उसको एहसास करा सकेगा कोई। कल तक जहां जीवन था, गरीबी का रोना था, वहां आज तो शायद स्वयं गरीब ही नहीं रहा। फिर गरीबी का मातम यहां मना सकेगा कोई। धरा को अंक भरे नग्न ये मानव शरीर, अघटित सपनों में खोई चिर निंद्रित पथराई आंखें। प्रकृति के मौन रूप को झंझकोर कर पूछती हैं, हमें कफन देगा कोई। या फिर सड़े हुए मांस के लोथड़ों से हड्डियों को नोचता पशु ही इन अधूरी लाशों की अंतिम क्रिया पूरी करेगा कोई। सागर की लहरों से तूफान के थपेड़ों की मिली जुली साजिश का दंड क्या विधाता के न्याय से इनको भी देगा कोई। विमानों से अन्न की बोरियां बिखराकर भी क्या जीवन का अंश इन नंगी लाशों को दे सकेगा कोई। प्रियजनों की लाशों पर आंसुओं की बूंदों से स्नान कराते इन अबोध बच्चों को उनके माता पिता के जाने का मार्ग दिखला सकेगा कोई। देश के लोग भी 2 मिनट के मौन से अधिक कुछ न दे पाएंगे। सृष्टि का यह प्रश्न विधाता से पूछकर मानव जगत को बतला सकेगा कोई। इन सब अनुत्तरित प्रश्नों के अस्तित्व को नकार मौत के तांडव नृत्य का आनंद लेकर चुपचाप है विधाता, उसकी खामोशी को तोड़ सकेगा कोई। मैंने देखा है मुरझाए पत्तों पर पानी की बूंदों के पड़ते, हरियाली का आलम उदास चेहरों पर गम की परछाई से बदलते रंगों का मातम मैंने देखा है। खुद की बेबसी पर जमाने की नजरों के तीर चुभते हुए सीने पे खाए जख्मों से रिसे
लहू के कतरे इस जमीन पे गिरते मैंने देखा है। और फिर तुम्हारी नजरों में अपने प्यार को न पाकर आए दिन अपने दिल के अनगिनत टुकड़ों को जमाने के हाथों बिकते मैंने देखा है। कुछ सिसकते अरमान, जिंदगी आज फिर चंद गमों की मोहताज हो गई। जहन का दर्द अभी चैन भी न ले पाया था कि बदगुमानियों की एक इंतहा हो गई। अपनी रुसवाई से तो हम इनकार नहीं करते, उनके सितम का भी इजहार नहीं करते, फिर न जाने क्यों जख्मी जिगर खामोशियों के अंधेरों में हालते नासूर ले बैठा। पिघले लावे से भरे दिल पर हम उनके तीर का इंतजार करते रहे। फिर बार बार दोहराने की तो कुछ बात नहीं, हम नहीं चाहते बेपर्दगी इस गम की, पर आंसुओं की लौ पे जलते राख हो अनजाने बिखर ही जाते हैं ये कुछ सिसकते अरमान। रहा तो कट जाएगी यूं ही एक दिन, कल शाम की बात आज शाम बन आई है। कल क्या हुआ था कुछ भी तो नहीं। मेरे रेत के बने टीले को किसी राह चलते मुसाफिर ने एक हल्की सी ठेस पहुंचा दी और अपने सहज अस्तित्व के कारण वे धराशायी हो गया। फिर ये उदासी क्यों? ये कोई नई बात नहीं। किसी शुभ चिंतक ने सहारा देने का असफल यत्न किया। तुम रेत के टीले बनाओगे तो हमेशा यही होगा। मुसाफिरों को दोष क्यों देते हो? मैं मुस्कुरा भर दी। अरे मैं भी तो एक मुसाफिर हूँ, जिंदगी की राह पर चला करती हूँ। राह में विश्राम के क्षण अकेलेपन की ऊप से बचती टीले को साथी बना लेती हूँ। और रेत का ही क्यों, तो फिर क्या कहूँ? ये राह जिंदगी की जिस पर मैं चल रही हूँ रेतीली ही है। रेत ही रेत दूर दूर तक प्रकृति के बल पर मैं तो अस्तित्व विहीन हूँ इस विशाल स्वरूप के समक्ष। फिर मैंने तो कभी मुसाफिरों को दोष नहीं दिया। मेरी तरह शायद उनकी राह भी इस रेतीले मरुस्थल पर है। अपने अपने ढंग हैं राह पर चलने के। मैं टीले बनाती चलूं, उन्हें बिगाड़ने दो। बस यूं ही इन टीलों के बनने बिगड़ने का सिलसिला चलाने दो। ये जिंदगी की रेतीली राह तो कट जाएगी यूं ही एक दिन। तेरी तस्वीर से कहा है मैंने, तेरी आंखों से बात की है मैंने, लबों पे आए नगमे तुझको सुनाए हैं मैंने। न जाने कितनी बार तेरे दीदार किए हैं मैंने, वक्त बेवक्त तुझको जगाया है मैंने। तेरी जुल्फ को हाथ में लेने की कई बार तमन्ना की है मैंने। तेरे माथे पे बुलाल बिंदिया बार बार लगाई है मैंने। आईने पे तेरा चेहरा बेपर्दा किया है मैंने। खुद पे रोकर बार बार तुझको रुलाया है मैंने। तेरे होठों की लाली कई बार पी है मैंने। जो तुझसे न कर सका वो बातें तेरी तस्वीर से की हैं मैंने। तेरी बेरुखी से घायल जहन के शिकवे तेरी तस्वीर से किए हैं मैंने। आज फिर तेरी रुसवाई के डर से अपने दिल के टुकड़े किए हैं मैंने। अपने सितम का तो इजहार कर नहीं सकता तुझसे, फिर भी अपने आंसुओं का सिला
और दिल की चुभन का सबब आज तेरी तस्वीर से कहा है मैंने, तेरी तस्वीर से कहा है मैंने। जुर्मे इकबाल कर लिया हमने, दर्द सीने पर सह लिया हमने, आज होठों को सी लिया हमने, क्यों करे कत्ल का दावा तुझ पर, जुर्मे इकबाल कर लिया हमने। तेरी रुसवाई की खबर से पहले जहर का जाम पी लिया हमने, तेरे वादों को याद कर कर के बेवफा का नाम दे दिया हमने। उन खुशगवार लम्हों की कसम सौदा तेरी यादों का कर लिया हमने। वो दस्तक, फिर आज उसने मेरे दरवाजे पे दस्तक दी। कुछ नींदी में ख्यालों की शहर में ठहरे हुए दिल से मैंने चटकनी को धीरे से सरकाया। खुले पाटों के दरमियां वो चेहरा मुझे कहीं दूर उस गांव की पगडंडियों के करीब ले गया। घास की सौंधी खुशबू, मिट्टी के ढेले, उसके चेहरे पे आई पसीने की बूंदें और माथे पर मेरे मिट्टी से सने हाथों का टीका। वो भोली छेड़छाड़ और धत से कहकर दांतों में पल्लू दबाकर मेरी आंखों से उसका ओझल हो जाना। दरवाजे के पट खुल गए और मेरे सामने वो सांवला सरोना चेहरा, वो आंखें कुछ बोल रही हैं शायद। मैं सुन रहा हूं एक ठहरे हुए झरने की आवाज, पतझड़ से टूटे उस शाख के पत्ते समय ओस में डूबी हुई उस कली से अलग वो पंखुड़ी। और फिर चरमराहट से दरवाजे के पट बंद हो गए। सोचता रह गया मैं, फिर कब सुन पाऊंगा मेरे दरवाजे पे हुई वो हल्की सी दस्तक। वो कोरे पृष्ठ, हवा के झोंकों से फड़फड़ाते पृष्ठों का कोरापन तुमने देखा है। कभी कभी कोई पृष्ठ रुक गया और एक मिट्टी सी स्याही से कुछ अस्पष्ट शब्द तुमने पढ़े हैं। हाँ, ये नाम मैं ही स्वयं लिखती रही हूँ। एक अनाधिकार चेष्टा कहा तुमने। मेरे इस कृत्य को शायद तुम सच कहते हो, पर कभी भी मुझे कोरे पृष्ठ अच्छे नहीं लगे। इस आस पर उन नामों को लिखती रही हूँ जो मुझे अच्छे लगे। शायद कभी तो कोई लिख जाएगा स्वयं ही अपना नाम मेरे इन कोरे पृष्ठों पर। स्वयं से अपरिचित मैं जिंदगी के अकेलेपन से घबराकर बहुत बार तन्हा चलाया हूँ। सागर के किनारे कभी कल्पना में डूब गया हूँ, किसी लहर में अपना अस्तित्व पाकर, पर वही लहर दौड़ में पीछे रह गई है। किसी चट्टान से टकराकर विलीन हो गई है। किंग कर्तव्य विमूढ़ सा मैं फिर से अंधेरी गहराइयों में डूब गया हूँ। अब कुछ वीरानियों से मेरे अकेलेपन ने समझौता कर लिया है। दूर दूर तक जाती राहों पर इन अनजान कदमों ने पहचान बना ली है। अनायास ही मुझे यहाँ वहां ले जाते हैं। कुछ सोच नहीं पाता हूँ। अंधकार, डूबता सागर, अनबूझी राहें और भीतर तक कचोटता अकेलापन। इन सब घटनाओं से अलग तुम्हारा क्षणिक सानिध्य मिल पाएगा। मेरा भावुक मन भाव विहल हो उठता है। उत्कंठा जन्म लेती है। क्या परिचय दूंगा मैं?
बहुत सारे अतीत के आवरणों से खुद को लपेटे हुए कई बार यह प्रश्न अपने आप से पूछ चुका हूं। मेरा मन कहता है शायद अपना परिचय भी मुझे तुम्हारे प्रथम परिचय से ही मिल पाएगा। मुझे इन वीरान राहों से अलग करके कभी मेरी पहचान मुझसे तुम ही कराओगी। तुमसे मिलकर आज एक सत्य उजागर होगा, जहां तुम्हारे मुख पर आश्चर्य की रेखाएं स्पष्ट रूप से कहेंगी, अरे तुम तो स्वयं से ही अपरिचित हो। और फिर मेरा मुझसे परिचय भी तुम ही कराओगी। उम्मीद के साए आज हर क्षण खामोश है, हर धड़कन मौन है। अधर में लटके ये व्याकुल शब्द कुछ कहने की आकुलाहट में है। प्रतीक्षा की चरम सीमा निराशा के दामन में सिर छुपाकर बोली, व्यतीत जीवन के अविस्मरणीय क्षण भी जब तुमको न याद आए तो अब इसे क्यों न बेवफा का इल्जाम दे दो। पर फिर एक प्रश्न चिन्ह सामने आया, तुम स्वयं तो अपनी भावनाओं को न मिटा पाओगे, क्यों न